Hi friends, today we're gonna discuss about the cough and the drugs associated with it. Okay, in this very part we're gonna complete this, and in the next part we're gonna complete the bronchial asthma. Okay, so let's get started. तो हम सभी जानते हैं जो कफ है वो है क्या एक्चुअली, वो एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है. ओके, हम क्या कह सकते हैं, जो कफ है वो क्या है, एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है कि नहीं. ओके, तो ये प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है क्योंकि ये क्लियर आउट कर देता है किनको, एज इट क्लियर्स, किनको क्लियर करता है, इरिटेंट्स को. ओके, एंड जो फॉरेन बॉडीज़ होते हैं, किन से क्लियर आउट करता है ये, फ्रॉम द एयर वेज. तो हमें पता ही है जो कफ है वो एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, जो एक रिफ्लेक्स एक्शन वी कैन से इट. ठीक है, इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्स है जो कि टोटली कंट्रोल करता है ब्रेन जो है, इट कंट्रोल्स द रिफ्लेक्स एक्शन. ठीक है, नेम्ड कफ, एंड इट्स मीडिएटेड बाय द वैगस नर्व. तो हम क्या कह सकते, जो कफ है ये क्या करता है, ये फॉरेन बॉडीज़ को एक्सपेल आउट कर देता है, वो प्रिवेंट करता है उनको ताकि वो लंग्स तक ना पहुँचे एंड नॉट काज एनी हार्म. ओके, तो दैट्स वाई इट्स अ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स. अच्छा, तो कफ हम क्यों करते हैं, वाई डू वी कफ, बिकॉज जो नर्वस होते हैं, सो वाई डू वी कफ, वी कैन से इट एज व्हेन द नर्वस. ओके, सो हियर आई एम राइटिंग दिस, व्हेन द नर्वस, कहाँ पे, इन द थ्रोट, कहाँ पे, इन द थ्रोट एंड एयरवेज में, आर इरिटेटेड. तो वो क्या करते हैं, दे सेंड, क्या करते हैं, वो सेंड, सिग्नल करते हैं, सेंड टू द ब्रेन. क्यों, ब्रेन जो है वही तो सब कुछ हैंडल करता है. तो वो क्या करता है फिर, विच देन triggers the cough reflex. ठीक है, so it's basically the brain which controls it. तो जो एयरवेज एंड द थ्रोट में जो नर्व्स होते हैं वो इरिटेट होते हैं, किससे, जो हमने फॉरेन पार्टिकल्स जो है इनहेल किए हुए होते हैं. ठीक, और क्या क्या होता है, जो कफ है तभी, कफ रिफ्लेक्स तभी होता है. जो कफ है, वी कैन से कफ इज, इट्स बेसिकली सपोज्ड टू प्रोटेक्ट. ये क्या करता है, प्रोटेक्ट अस. ठीक है, और क्या करता है, इट गेट्स आउट स्टफ that doesn't belong. You can make notes also, that doesn't belong in our lungs. And windpipe, जिसको हम क्या कहते, such as inhaled dust etc. तो इट्स बेसिकली सपोज टू प्रोटेक्ट अस. ठीक है ना, तो हम कह सकते हैं जो कफ है वो एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, एंड इट्स पर्पस क्या होता है, बीइंग एक्सपल्शन ऑफ द रेस्पिरेटरी सेक्रेशन ऑफ द फॉरेन पार्टिकल्स. कहाँ से, एयर पैसेज से. तो हमने सारी चीज़ें डिस्कस करी अबाउट द कफ.
ओके, इट्स मेन डेफिनेशंस एंड इसको कंट्रोल कौन करता है, कफ सेंटर होता कहाँ पे है। तो कफ सेंटर आप बताइएगा मुझे कमेंट्स में कि कफ सेंटर वेयर इट इज़ लोकेटेड। ठीक है, तो हम क्या कहेंगे अब, कफ जो है इसके इट मे बी ड्राई, क्या है ये, ड्राई, एंड इट मे बी प्रोडक्टिव। ठीक है, ये हमने कफ के बारे में जाना। कफ जो है ये सारा, प्लस में जो कफ है ये ड्राई भी हो सकती है, प्रोडक्टिव भी। एंड इन केस ऑफ ड्राई कफ, जब आपको सूखी खांसी होती है तो हम क्या करते हैं, यूज़ एंटीटसेटिव्स। किनको यूज़ करते हैं, एंटीटसेटिव्स को आगे मैं बताऊंगी आप लोग को कि एंटीटसेटिव्स क्या होते हैं। और प्रोडक्टिव में क्या हम यूज़ करते हैं, एक्सपेक्टोरेंट्स। ठीक है, एक्सपेक्टोरेंट्स। ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको किसी भी फार्मा एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग कुछ भी होना उसमें आपको हेल्प कर ही लेगा, प्लस कोई भी एग्ज़ाम हो रिगार्डिंग फार्मा सेमेस्टर एग्ज़ाम्स कोई भी, तो उसमें हेल्पफुल रहेगा। तो फर्स्ट हम क्या बोलेंगे, जो इसके टाइप्स है, जो कि ड्रग्स है इसमें जो यूज़ होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। पहले टाइप्स क्या होते हैं उसके ड्रग्स एसोसिएटेड। ठीक है, तो फर्स्ट वी कैन से दीज आर फेरेंजियल डिमलसेंट्स। ठीक है, तो फेरेंजियल डिमलसेंट्स में हम क्या करते हैं, ड्रग्स यूज़। ठीक है, यहाँ से मैं लिख रही हूँ टाइप्स एंड यहाँ से ड्रग्स लिख रही हूँ। पता है आप बिल्कुल इंटेलिजेंट हो, सारे एफिशिएंट है तो समझ आइए। तो हम क्या करेंगे यूज इसके लिए, लोजेंजेस आपको पता ही है क्या है, वो मेडिकेशंस होती है जो टैबलेट के फॉर्म में आते हैं। ठीक है, माउथ में डिज़ोल्व होते हैं वो, ताकि हमें जो है रिलीफ मिल जाए कफ से। एंड हम यूज़ करते हैं कफ ड्रॉप्स। ठीक है, और क्या हम करते हैं यूज़ ल्यूकोरिस, कैन प्रोनाउंस इट एज यू कैन। ठीक है, सो ये मेन ड्रग्स है विच आर यूज्ड, विच आर इन द क्लास ऑफ फेरेंजियल डिमलसेंट्स। नाउ सेकंड, जो फेरेंजियल डिमलसेंट्स होते हैं ये क्या करते हैं, अगर आपको ये भी एक्सप्लेनेशन के साथ चाहिए तो डिमलसेंट्स जो है होते हैं ये सूद करते हैं थ्रोट को। दीज बेसिकली सूद द थ्रोट एंड रिड्यूस एफरेंट इम्पल्सेस फ्रॉम द इरिटेटेड। ठीक है, फेरेंजियल म्यूकस हो, जहाँ पे हमें इरिटेशन हो फेरेंजियल म्यूकस समय, तो ये एफरेंट इम्पल्सेस को जो है रिड्यूस करता है ताकि वो ब्रेन तक ना पहुँचे। एंड हमें प्रोवाइड क्या करते हैं, ये सिम्टोमेटिक रिलीफ इन द ड्राई कफ। ठीक है, तो इन सभी का पर्पस क्या है, ताकि हमारे थ्रोट को सूदन अप हो जाए, रिलीफ मिल जाए। ठीक है, तो ये होते हैं हमारे फेरेंजियल डिमलसेंट्स। नाउ सेकंड, दीज आर द एक्सपेक्टोरेंट्स। एक्सपेक्टोरेंट्स जिनको हम क्या कहते हैं, म्यूकोकाइनेटिक। आई होप जो मेरी हैंड राइटिंग है आपको अच्छी लगे, समझ में आ जाए। तो म्यूकोकाइनेटिक हमने जो है एक्सपेक्टोरेंट्स में आते हैं, जो इसमें क्या आते हैं हमारे, पहला ही आता है, देखिए मैं अच्छे से इलॉबरेट कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए क्लासेस एंड द ड्रग्स, ताकि आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो। तो ब्रोंकाइल, इसमें क्या आते हैं, ब्रोंकाइल सेक्रेशन, ओके, एनहेंसर्स। पहले तो ये आते हैं हमारे ब्रोंकाइल सेक्रेशन एनहेंसर्स। ओके, जो ब्रोंकाई से क्या सेक्रेट करते हैं, उसको एनहेंस करते हैं।
हमारा इसका पर्पस है जो एक्सपल्शन है फॉरेन पार्टिकल्स का वो एक्सपेल आउट हो जाए, ताकि लंग्स को हार्म ना हो, हमारी एयरवेज को हार्म ना हो, तो जल्द से जल्द बाहर आ जाए। तो इसमें क्या है, एक्सपेक्टोरेंट्स में हम एग्जांपल्स ले सकते हैं, जो सोडियम है, सोडियम या फिर पोटेशियम साइट्रेट। प्लस में हम फेंसिन जो होता है, आपने जो है सिरप्स में ये सारा देखा होगा, जब हम कोई भी सिरप लेते हैं या फिर हम टोलोबाल्सम लेते हैं, अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, अमोनियम क्लोराइड, तो ये सारी आती है कहाँ पे, ब्रोंकाइल सेक्रेशन एनहांसर्स में। नाउ ब्रोंकोडायलेटर्स की बात करें, ये म्यूकोलाइटिक्स की बात करें, म्यूकोलाइटिक्स की बात करें, जो म्यूकोलाइटिक्स ये नाम से पता चल जाता है, जो लाइटिक्स वर्ड है इट्स रिलेटेड टू ब्रेकेज, ठीक है, ये मेडिकेशंस है आई सी दैट ब्रेक अप द म्यूकस, ठीक है ना, सो इट्स इजियर टू कफ आउट, म्यूकोलाइटिक्स। तो इसमें हमारी जो ड्रग्स है वो क्या है, ब्रोमहेक्सिन, ठीक है, और एम्ब्रोक्सिल या फिर एसिटाइल सिस्टीन है, कि मैं बताती जा रही हूँ ताकि आपको अगर हैंड राइटिंग से कोई मसला हो तो आप समझ लें कि मैं क्या बोल रही हूँ। कार्बो सिस्टीन, ठीक है, तो ये है म्यूकोलाइटिक्स। नाउ थर्ड की बात करें, थर्ड में आते हैं हमारे एंटीटसेवस, यानी कि जो कफ सेंटर है, कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं कौन, एंटीटसेवस। देखिए जो एंटीटसेवस होते हैं, मैंने आपको कहा कि कमेंट्स में आप बता दीजिएगा जो कफ सेंटर है वो कहाँ पे लोकेटेड है, कफ सेंटर सप्रेसेंट्स, कि आप भी नोट्स बनाइएगा, क्योंकि खुद से जब लिखते हैं तो याद रहती है चीज़ें। तो इसमें हमारा क्या आता है, 3 आते हैं इसमें हमारे, पहली है ओपाइड्स, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ ओपाइड्स। तो ओपाइड्स में कौन से हमारे ड्रग्स आते हैं, कोडीन आता है हमारा, फोलकोडीन आता है, ठीक, क्या आता है, कोडीन, फोलकोडीन आता है, या फिर इथाइल मॉर्फिन, ठीक है, ये हमारे ओपाइड्स में आते हैं, ठीक है। इनके आप नोट्स बनाएगा, ऐसे है। अब सेकंड जो है ओपाइड्स का तो हमने देख लिया। नाउ अब कौन से होंगे, नॉन ओपाइड्स, क्या होगा, नॉन ओपाइड्स। तो नॉन ओपाइड्स की बात करें तो नॉन ओपाइड्स में आते हैं हमारे नोस्कैपिन, ठीक है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन, और क्या आता है, क्लोरफीडाइनॉल, क्या आता है, क्लोरफीडाइनॉल, ठीक है। ये ड्रग्स है जो कि नॉन ओपाइड्स हैं, जो कहाँ किस में आते हैं, एंटीटसेवस में। सी पार्ट जो है वो क्या है, हमारे एंटीहिस्टामिन्स,
एंटीहिस्टामिन्स में आते हैं। एंटीहिस्टामिन्स क्या है? ये ग्रुप ऑफ ड्रग्स हैं, ठीक है, जो ब्लॉक करते हैं इफ़ेक्ट किसका? हिस्टामिन का। तो ये ट्रीट करते हैं एलर्जी सिम्टम्स होते हैं जब सीजनल जो कुछ भी हो, कफ हो, कोल्ड हो, तो एंटीहिस्टामिन्स इसमें दे देते हैं। तो इसमें क्या आते हैं हमारे? क्लोरफेनेरामाइन, ओके। सो दूसरा क्या है? डाइफेनहिड्रामीन एंड प्रोमेथाजीन। सो ये 3 किस में आते हैं? एंटीहिस्टामिन्स में। नाउ फोर्थ इज एडजुवेंट एंटीटासिवस, ठीक है। तो इसमें एंटीटासिवस क्या करते हैं? सप्रेस करते हैं कफ सेंटर को। तो इनको हम इसलिए बोलते हैं सप्रेसेंट्स भी, इनको एंटीटासिवस को। तो ये क्या करेंगे? इसमें आता है हमारा साल्ब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटालीन। अब देख लीजिए, ये सारी जो है ड्रग्स मैंने बता दी है किस में आता है कफ में, ड्राई कफ प्रोडक्ट। ये सारी ड्रग जो है हमारी जो है कफ में काम आते हैं। तो आप इनको याद कर ले ताकि हम फिर आगे बढ़े ब्रोंकाइल एज़मा की तरफ, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट्स में बताएं आपको कौन सी वीडियो बनानी है, किस टॉपिक के ऊपर बनानी है आपको चाहिए, तो आई विल मेक इट फॉर श्योर फॉर यू गाइस। तो या टेक केयर।